पहली नजर में ऐसा लगा कि ये लड़की अपनी पालतू मछलियों के साथ बहुत बड़ी गलती करने वाली है। इसने अपनी फिश टैंक साफ करने के लिए सारी मछलियों को सीधे किचन के बेसिन में डाल दिया। अब छोटी छोटी मछलियां धीरे धीरे फिसल कर नाली की तरफ जाने लगी और देखने वालों को लगा कि ये तो बहुत खतरनाक आइडिया है, क्योंकि अगर मछलियां नाली में चली जाती तो उन्हें वापस निकालना लगभग नामुमकिन हो जाता। लेकिन जैसे ही इस लड़की ने बेसिन के नीचे वाली कैबिनेट खोली, सब हैरान रह गए। असल में उसने पहले से ही नीचे एक बड़ी बाल्टी रख दी थी ताकि नाली से गिरने वाली सारी मछलियां सीधे उसी में जमा हो जाएं।